तो हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो में बताने वाले हैं कि आपके मोबाइल से भी आवाज़ नहीं आ रहे हैं तो आप लोग इस प्रॉब्लम को जो है कैसे ठीक कीजिएगा। तो इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, आपके भी मोबाइल से जो आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको इस वीडियो में दो तरीका बताएंगे। अगर आप लोग दोनों तरीका को फॉलो करते हैं तो आपके मोबाइल में जो है गारंटी के साथ बोल रहे हैं कि आपके मोबाइल में जो है आवाज़ नहीं आ रहे होंगे तो आपके मोबाइल में जो आवाज़ जो है आने लगेंगे। देखिए, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, यूट्यूब देख रहे हैं, यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं तब पर भी आवाज़ नहीं आ रही, या म्यूजिक सुन रहे हैं तब पर भी आवाज़ नहीं आ रहे हैं, तो आप लोग इस जो है तरीका को फॉलो कीजिएगा तो आपके मोबाइल में जो है आवाज़ आने लगेंगे। तो कौन सा तरीका है? तो देखिए, पहला तरीका तो ये है कि आप लोग के मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहे हैं तो आप लोग अपने मोबाइल को जो है स्विच ऑफ करके आप लोग फिर से जो है ऑन कीजिएगा, तब आपके मोबाइल में जो है आवाज़ जो है आने लगेंगे। तब पर भी आप लोग को ये जो है तरीका काम नहीं करता है तो दूसरा तरीका ये है कि आप लोग जो है अपने मोबाइल को जो रीसेट कर सकते हैं, क्योंकि देखिए बहुत बार होता है ये कि बहुत बार जो है सेटिंग जो है गड़बड़ा जाता है। तो आप लोग रीसेट करेंगे तो आपके फ़ोन में जो है नया जैसा जो है आपका फ़ोन हो जाएगा, तो आपका सेटिंग जो है सब जो है निमन से जो है सेट हो जाएंगे, तो आपका मोबाइल का जो है आवाज़ आने लगेंगे। तो यही दो तरीका है, आप लोग को ये दोनों तरीका को आजमा लेना है, तब आप लोग के मोबाइल का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए कल के वीडियो में मिलते हैं।